अब इससे पहले मैं कुछ आगे टेक्निकल बात करूं, आपका ये जानना ज़रूरी है कि मैं हूं या कोई भी हो जो कि आपके करियर के बारे में बात कर रहे हैं, तो उनका खुद का करियर क्या रहा है, कैसे खुद को डेवलप किया, किस किस स्टेज से गुजरे, ये मेरा प्रोफाइल है। और इसको आप बाद में भी देख सकते हो। तो ऐसे ऐसे कंपनीज़ में हर तरह के प्रोजेक्ट्स में मुझे काम करने का मौका मिला। ये देखेंगे तो ये दुबई का भी है, इंडिया का भी है, ब्रुनई है, कतर है, और इंडिया में अलग अलग जगह है, मॉरिशस है, सिंगापुर, मलेशिया, कई जगह मुझे काम करने का मौका मिला। जहाँ जहाँ प्रोजेक्ट्स थे वहाँ वहाँ मैंने अपनी सर्विसेज दी और एक्सपोज़र हुआ, एक्सपीरियंस हुआ। वही हम आपस में शेयर करेंगे एक दूसरे से। ये मेरी लास्ट कंपनी थी कोविड के समय। फिर उस समय जो मैंने जॉब करी वो लास्ट थी मेरी। और उसके बाद फिर हमारा जो खुद का जो इंस्टीट्यूट है, इसमें 2 डायरेक्टर्स हैं हम लोग, और लखनऊ बेस्ड है, जिसकी ब्रांचेस भी हैं। और ये मेरी जो है कंपनीज रही हैं, जिसमें मैं MEP GM था, और उसके पहले ये सब मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी रही। एट हाईएस्ट लेवल द रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ are totally accountable to the managing director, the owner. ओनर को क्या चाहिए भाई, ज़्यादा टेक्निकल एस्पेक्ट्स नहीं चाहिए होते ओनर को। ओनर को चाहिए प्रॉफिट, क्योंकि ही हैज़ इन्वेस्टेड सो मच एंड ही इज़ रनिंग अ कंपनी। नंबर 2 उसको चाहिए, ओनर को चाहिए उनको कि कोई हिकअप्स ना हो, कोई प्रॉब्लम ना हो, स्मूथ फ्लो वर्क रहे। उसी के लिए तो हायर करते हैं। और नंबर 3 कस्टमर सेटिस्फैक्शन, जिससे रिपीटेड ऑर्डर्स मिलते रहें। कहना ये 3 चीज़ें हैं, लेकिन इन 3 चीज़ों के नीचे आपके लॉजिस्टिक्स भी आ जाते हैं, आपका कमर्शियल एस्पेक्ट आ जाता है, आपकी बिलिंग आ जाती है, आपका परचेज आ जाता है, अकाउंट्स आ जाता है, आपकी प्लानिंग आ जाती है, साइट इंजीनियरिंग वर्क्स आ जाते हैं, डिज़ाइनिंग आ जाता है, और हर तरह के काम आ जाते हैं इसमें। तो उसके थ्रू गुजर के फिर फाइनली इस पोजीशन पे मैं या मेरे साथ के भी कई लोग हैं इस पोजीशन पे पहुँचे। सैलरी ऑफ कोर्स हैंडसम सैलरीज होती हैं, औरों की मुझसे भी ज़्यादा रही हैं सैलरीज, बट आई एम वेरी मच सेटिस्फाइड विथ व्हाट आई हैव गेन्ड। उससे पहले अच्छे बड़े प्रोजेक्ट्स में काम करने का मौका मिला मुझे, और ये सब रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ थी। ये बाहर जिस कंपनी में मैं रहा हूँ उसके बारे में है ये। एक्चुअली स्पीकिंग तो यहाँ से मैंने अपना जो इतनी नॉलेज मैंने यहाँ से गेन करी वो सबसे ज़्यादा थी फीबो से। यहाँ पे हमारे एक जो ओनर हैं इनके मिस्टर अमिताभ गहरवार, इनकी अभी भी ये कंपनी चल रही है, बहुत अच्छी चल रही है, मतलब चल क्या रही है, बहुत अच्छी रन कर रही है। और वो मेरे जो कहेंगे ही इज़ ऑलवेज माई गुरु। तो ये है। बाकी ये मेरा जो नॉलेज तो टाइम टू टाइम गेन करना ही पड़ता है, उसका तो कोई सब्स्टिट्यूट नहीं है। तो वी हैड टू गेन ऑल दैट नॉलेज इन द फील्ड ऑफ HVAC, in the field of electrical, in the field of plumbing, in the field of firefighting, BMS, building management system, और बिल्डिंग ऑटोमेशन सिस्टम। ये दोनों एक जैसे हैं, लेकिन इनमें फ़र्क है। ये इंडस्ट्रियल यूज़ के लिए होता है बिल्डिंग ऑटोमेशन सिस्टम। जब इंडस्ट्री का कोई प्रोजेक्ट होता है तो उसमें बिल्डिंग ऑटोमेशन सिस्टम का यूज़ होता है। और जो नॉन इंडस्ट्रियल होता है, कमर्शियल रेजिडेंशियल बिल्डिंग्स होती हैं, उनमें इंडस्ट्रियल बिल्डिंग मैनेजमेंट सिस्टम का यूज़ होता है। ये सब सॉफ्टवेयर्स यूज़ होते हैं
प्रोजेक्ट के लिए और प्लानिंग। तो ये